जब हमारा शरीर मौसम के अनुसार एडजस्ट नहीं कर पाता, तब हम मौसमी रोगों के शिकार हो जाते हैं। मौसम के बदलाव के दौरान व्यक्ति का शरीर वातावरण में हो रहे बदलाव को नहीं झेल पाता है और सर्द गर्म के असर से सर्दी जुकाम से ग्रसित हो जाता है। सर्दी की शुरुआत नाक से होती है, पर इसका असर धीरे धीरे पूरे शरीर पर होने लगता है। जुकाम की कोई चिकित्सा नहीं है। इस स्वतः कम होने वाली बीमारी में घरेलू चिकित्सा ज़्यादा उपयोगी होती है। यहाँ पर हम इससे बचने के कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। तो इसमें पहला उपाय है, जब कभी आपके गले में खराश हो और आपकी नाक सर्दियों में बंद हो जाए, तो एक गिलास गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर गरारा करें। इससे आपका गला साफ होगा और यह वायरस को दोबारा आपके शरीर में प्रवेश करने से रोकता है। दूसरा जो तरीका है, शहद के साथ अदरक का सेवन सुबह शाम करने से भी सर्दी जुकाम में जल्दी आराम मिलता है। तीसरा जो तरीका है, किसी स्टीम वेपराइजर से ली गई भाप बंद नाक और बलगम से राहत दिलाएगी। अगर आपके पास स्टीम इनहेलर नहीं है, तो आप केतली में गर्म पानी डालकर भी भाप ले सकते हैं। नेक्स्ट जो तरीका है, हल्दी को यदि गर्म दूध के साथ किया जाए, यानी हल्दी को गर्म दूध के साथ मिला दिया जाए, तो यह कफ को हटाती है और जुकाम में बहुत राहत पहुंचाती है। नेक्स्ट जो तरीका है, 1 कप अदरक, तुलसी, पुदीना और काली मिर्च वाली गर्म चाय सर्दी से राहत पाने का असरदार घरेलू नुस्खा है। नेक्स्ट, किशमिश को पीसकर पानी के साथ पेस्ट बना लें। इसमें चीनी डालकर उबालें और ठंडा होने के लिए छोड़ दें। रोज रात में सोने से पहले इसको लेने से सर्दी जुकाम में राहत मिलता है। नेक्स्ट जो तरीका है, जुकाम के इलाज में हल्दी काफ़ी फायदेमंद है। बहती नाक को रोकने के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं लें। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा, वह तत्काल आराम मिलेगा। नेक्स्ट तरीका, इमली और काली मिर्च से बनाया जाने वाला दक्षिण भारतीय सूप रसम को गर्म गर्म पिए, क्योंकि ये आपके शरीर में मौजूद अनावश्यक विषैले पदार्थ को बाहर निकालने में मदद करता है। इससे जुकाम में बेहद लाभ मिलता है। नेक्स्ट तरीका है, यदि नाक बंद है तो दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और जीरे को बराबर मात्रा में लेकर एक सूती कपड़े में बांध लें और इन्हें बार बार सूंघें, जिससे छींक आएगी और बंद नाक भी खुल जाएगी। नेक्स्ट तरीका, लहसुन की कलियों को उबालकर बनाया जाने वाला लहसुन के सूप के सेवन से सर्दी जुकाम शीघ्र ही लाभ मिलता है। नेक्स्ट तरीका, 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग, थोड़ा नमक लेकर उसे पानी में मिलाकर और पिए। उसे दिन में 2 बार 1 कप काढ़ा पीने से भी लाभ मिलता है। नेक्स्ट तरीका है, सर्दियों की तासीर गर्म होने के कारण इसे सर्दियों के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। खजूर को दूध के साथ उबाल कर पीजिए, इससे ठंड में काफ़ी राहत मिलती है, जिससे आपको जुकाम नहीं होता है। बार बार हाथ धोना जुकाम से बचने का सर्वोत्तम उपाय है। इससे संक्रमित वस्तुओं को छूने से हाथ में आए वायरस समाप्त हो जाते हैं और यही केस कोरोना वायरस के कारण भी हो रहे हैं। जितने भी अभी जो कोरोना वायरस फैले हुए हैं, अगर हम बार बार अपने हाथ को धोते रहते हैं तो इससे जुकाम नहीं होता है, और जुकाम अगर नहीं होगा तो कोरोना का संक्रमण भी बहुत ही कम मात्रा में हो जाता है। इसलिए आपके परिवार में यदि किसी को जुकाम हो तो एक दूसरे के बर्तन का उपयोग न करें। यदि संभव हो सके तो डिस्पोजल बर्तनों का ही उपयोग करें।
तो ये रहा सर्दी जुकाम से बचने का सटीक और सफल घरेलू उपचार। अगर आप ऐसा अपनाते हैं तो आपको सर्दी जुकाम कभी भी नहीं होगा। और सर्दी जुकाम एक बिगिनिंग मतलब स्टार्टिंग पॉइंट होता है कोरोना वायरस का, एक सिम्टम माना जाता है। तो अगर आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगा तो आपको सिर दर्द नहीं होगा, आपको बुखार भी नहीं होगा। तो ये रहे आज के कुछ इम्पोर्टेंट घरेलू नुस्खे। आपको कैसा लगा हमारा ये घरेलू नुस्खा? अगर हमारा जो है ये घरेलू नुस्खा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होता है तो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग।